आइए आज मैं आप लोगों के सामने पुरानी से पुरानी खांसी ठीक करने के लिए नुस्खे बताने वाली हूँ। ये देखिए, मैंने बहुत ही कम पानी में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में गुड़ ले रखा है और मैं इसे अभी हल्का गर्म की हूँ, थोड़ा सा पिघलने दी हूँ, जो कि ये पिघल के तैयार है। अभी इसे कुछ नहीं करना, बस ये इसको पिघला कर रखना है। और दूसरी तरफ हमने अदरक को बढ़िया से धोकर उसका छोटा छोटा टुकड़ा कर ली हूँ और इसे तावा धोकर छोटा छोटा टुकड़ा की हुई हूँ और इसे तावा पे मैं थोड़ा सुखा रही हूँ ताकि इसकी नमी हट जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिन तक रखने के लिए ये ज़रूरी मैटर करता है कि आप इसकी नमी को बिल्कुल ही सिम आंच पे एकदम से, ताकि ये जले भी ना और इसकी सारी ऊपर की नमी उड़ जाए। तो सिम आंच पे आप इसको बहुत ही अच्छे देर तक थोड़ा सा सिकाई करें। मैंने बहुत सिम आंच पर इसकी सिकाई थोड़ी देर करूँगी। और उसके बाद देखिए मसाला कैसे तैयार करना है। ये देखिए, मैंने गोलकी पाउडर को हल्का सा गर्म कर उसे मिक्सी में पीस लिया है। और उसके बाद ये देखिए, ये सौंफ का पाउडर है। ये गोलकी और सौंफ का पाउडर हमको हल्का गर्म करके भूनना नहीं है, हल्का सा बस गर्म करना है। उसके बाद इसका पाउडर तैयार करना है। और उसके बाद देखिए, ये हल्का सा, बस ज़्यादा नहीं, जीरा पाउडर है। और ये बहुत ज़्यादा मात्रा में अजवाइन है, क्योंकि खांसी को ठीक करने के लिए दो सबसे ज़्यादा कंपोनेंट है, एक तो अजवाइन और दूसरा गुड़। क्योंकि गुड़ और अजवाइन में खांसी को ठीक करने का पावर बहुत ज़्यादा रहता है। ये अजवाइन मैंने अच्छे से भुना है, उसके बाद इसका पिसाई किया है। और ये जीरा, मैं डाइजेशन, अगर आपके पेट में हल्का भी प्रॉब्लम है, जैसे कि इस नुस्खे में मैं ये गोलकी देने वाली हूँ, जो कि इम्यूनिटी बूस्टर ही नहीं है, ये खांसी भी ठीक करता है। तो चूँकि ये तासीर में गर्म होता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा जीरा और सौंफ डाली हुई हूँ, क्योंकि आपके डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। साथ में सौंफ जो है ये फेफड़े को प्यूरिफाई करता है, मतलब ये कफ और बलगम फेफड़े से निकालता है। और सबसे ज़्यादा असरदार तो इसमें अजवाइन है, इसलिए इसकी मात्रा आप ज़्यादा रखें। अब उसके बाद मैं देख रहे हैं, अब ये हल्का सा सिक चुका है। अब मैं इसे और थोड़ी देर सेकूंगी, क्योंकि इसमें नमी नहीं रहनी चाहिए। क्योंकि ये जो बना रहे हैं, आप एक बार बना लीजिए और महीना दिन तक आप स्टोर करके इसको रखिए, 2 महीने ये ख़राब नहीं हो। इसलिए मैं इसकी अच्छे से सिकाई कर रही हूँ कि इसे जो मैंने धोया है, सही तरीका तो है इसे पहले से ही आप धो के धूप में अच्छे से सुखा लें, सबसे सही तरीका वही है। अब चूँकि मैं दिन भर व्यस्त रहती हूँ, इसलिए मैं धो के नहीं सुखा सकी, इसलिए मैं इसे तावा पे हल्के से इसको पहले इसका जो धोने से पानी इसमें आ गया है, इसका वेपोराइजेशन कर रही हूँ सिम आंच में। कृपया इस बात का ख्याल रखें कि ये सारी चीज़ सिम आंच में होनी चाहिए, क्योंकि तेज़ आंच होगा तो ये जल जाएगी। ठीक है, अब मैं इसका सिकाई करके इसको मिक्सी में पीस लूँगी। ये देखिए, मैंने गुड़ को अच्छे तरीके से अब पाक होने के लिए दे दिया है। और ये जो मैंने सिकाई किया था अदरक का, उसका मैंने मिक्सी में फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है। उसके बाद मैं इसी पेस्ट को इस गुड़ में दूंगी और इसे अच्छे से चलाऊंगी। ये जब तक कि घुल ना जाए आप इसे चलाते ही रहें, क्योंकि इसका कैंडी तैयार करने के लिए इसके नमी को ख़त्म करना ज़रूरी है। और धीरे धीरे वो जितने मसाले मैंने रखे थे वो सभी को मैं इसमें डालूंगी। ये देखिए, मैं सिम आंच पर लगभग इसकी 10-15 मिनट तक इसको मैंने चलाते हुए सिकाई कर लिया है। ये मैं सिम आंच पर इसको 15 मिनट तक इसका वेपर उड़ने के लिए इसे मैं चढ़ाई भी हूँ और इसे चलाती भी हूँ।
उसके बाद अब मैं इसमें मसाला वगैरह डालूँगी। मसाले में मैंने एक चीज़ अभी ऐड किया है, वो है काला नमक। इसका टेस्ट इन्हांस करने के लिए मैं इसमें काला नमक डालूँगी, जो कि डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। और साथ में इसका टेस्ट को और अच्छा इन्हांस करने के लिए मैं इसमें नींबू का थोड़ा सा रस डालूँगी, जो मैंने अभी गाड़ लिया था। ये देखिए, मैंने अभी सारा मसाला इसमें डाल दिया और मैं इसे मिला रही हूँ। ये बहुत अच्छे से मिल चुके हैं। अब इसमें मैं सबसे लास्ट काम, ये जो नींबू का रस है वो मैं थोड़ा सा इसमें, ये बनाते बनाते मुझे तो भाई छींक आ गई। छींक आने का मतलब ही होता है विकार दूर होना। इसका मतलब ये सही चीज़ बन रहा है। आप देखिए ये कितने अच्छे से मैंने सीम आंच पे किया हुआ है और इसका सारा वेपर उड़ा रही हूँ। आप भी इसी तरह सीम आंच में थोड़ी देर करके, ताकि इसमें कोई नमी ना रह जाए। और ये बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ। अब मैं आप चाहे तो इसे गोल गोल कर थोड़ा छोटा छोटा गोल ही बना सकते हैं। अब मैं तो इससे एक थाली पे घी लगा के बर्फ़ी जैसा छोटा छोटा काट ही दूँगी, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं इसे गोल गोल करूँ। ये देखिए बहुत अच्छा इसका वेपर सारा उड़ गया है। अब मैं इसका गोल गोल छोटा छोटा गोली मैं नहीं बना पाऊँगी, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है। मैं इसे छोटा छोटा बर्फ़ी, ये प्लेट के ऊपर बर्फ़ी के आकार का छोटा छोटा शेप दे दूँगी। अब मैं गैस बंद करती हूँ। करीब 20-25 मिनट तक आप इसे सीम आंच पे इसी तरह छोड़ दें, जब तक कि इसका सारा वेपर आपको लगे ये टाइट हो जाना चाहिए और आपको लगे इसका वेपर सारा उड़ जाना चाहिए। क्योंकि ये बहुत अच्छा, मैंने इसमें काला नमक और नींबू डाल के इसके टेस्ट को काफ़ी हद तक बढ़ा दिया, जो बॉडी के लिए रेजिस्टेंस भी पैदा करता है। और अदरक और अजवाइन इसमें ज़्यादा मात्रा में लें, क्योंकि वो दो मेन कंपोनेंट है हमारे खांसी को दूर करने का। और अदरक तो हमारे हार्ट और डाइजेशन दोनों को बहुत अच्छा रखता है। इस तरह हमारे खांसी को ख़त्म करने के लिए खट्टी मीठी कैंडी बनके तैयार हो गई। ये देखिए, अब मैं इसे थाली के ऊपर, जो मैंने गाय का शुद्ध घी लगाया हुआ है, इसके ऊपर टैप करूँगी। आप इस तरह थाली के ऊपर सारे कंटेंट को टैप करके फैला दें। मैं इसे गोल गोल तो कैंडी के जैसा नहीं बना पाऊँगी, बट मैं इसे गोल थाली के ऊपर टैप करके फैला दे रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसे थाली के ऊपर फैला दिया है। अब मैं इसे आराम से पूरे अच्छे से समतल कर लूँगी। ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से टैप करके थाली के ऊपर ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। अब चूँकि ये अभी ताज़ा गर्म है, अब मैं इसे 10-15 मिनट, ये गुड़ की है अभी गर्म में, ये गीली है, मैं 15 मिनट इसे छोड़ दूँगी। और अगर आपको हड़बड़ी है तो आप इसे फ्रिज में दे दें, ये बहुत जल्दी ठंडी हो जाएगी। उसके बाद आप इसे छोटे छोटे पीस में कट कर लें। अब मैं इसे 15 मिनट के लिए फ्रिज में दे देती हूँ। ये देखिए, मैंने 15 मिनट बाद अब फ्रिज से इसे वापस से निकाल लिया। और ये अभी भी थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा होता तो अच्छा रहता, पर मुझे सब्र नहीं था। मैं उसे निकाल के आपको कट कर दिखाने लाई हूँ। ये देखिए, ये कैंडी कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। आप इसे थोड़ी देर और छोड़ें, ये बेहद खूबसूरत है। मैं इसे छोटे छोटे पीस में कट कर लूँगी। ये इसकी बर्फ़ी बहुत ही अच्छी दिख रही है, पर ये छोटी छोटी है, मिठाई वाली नहीं है, ये खांसी वाली है, वैद्य जी के नुस्खे के जैसे।
मैं इस कैंडी की वापस से बर्फ़ी का फ़ोटो खींचकर वापस से इसे थोड़ी देर के लिए और फ्रिज में डाल दूँगी ताकि ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं और आप इसकी 2-3 गोली रोज़ खा के देखें। जब भी खांसी टाइप आप इसे मुंह में थोड़ा सा रखें और ये इसको निकाल कर किसी प्लास्टिक वाले एयर टाइट कंटेनर में आप भर कर बाहर ही रखें और जब भी आपको खांसी आए आप इसे मुंह में रख के चूसते रहें। देखिए आपका खांसी ज़रूर ठीक हो जाएगा।